अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक हो सारे नवालो खैर खैरियत। बारिश लगी है ने आए पे तो ज़्यारत थे सखी सुल्तान ज़्यारत आए बारिश भी लगी है। मौसम बहुत ही ज़बरदस्त बाहर व्यू बारिश बहुत ही ज़बरदस्त करके बारिश लगी है और स्टॉप किया बारिश व्यू बारिश खरी लगी आज मैं ना चूंगड़ा नहीं वो तो गया ज़्यारत थे मज़ा बहुत बने